फिर से स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे और एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम फिर से पहुंच चुके हैं वही टूटे घर के पास। देखो दोस्तों बिल्कुल घर के बीचों बीच खड़े हैं। ये वो सीढ़ी है जहां पर कल हमें बहुत सारे खिलौने मिले थे। ये नीचे से ऊपर लेकर सारे जगह पे खिलौना था। और दोस्तों ये जगह कुछ चेंज लग रहा है। दोस्तों देखो यहाँ पर बहुत बड़ा बड़ा लकड़ी रखा हुआ है। ये सीढ़ी तो कल भी था पर अरे वहाँ पर शायद खिलौना दिख रहा है हमें दोस्तों। वो देखो आगे कुछ खिलौना दिख रहा है। अरे देखो मिनी भी गया है वहाँ पर खिलौना ढूंढने। और देखो दोस्तों ऊपर भी कुछ दिख रहा है, खिलौना ही है शायद। तो चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, एक साथ आगे बढ़ेंगे। चैनल पे अभी नए जुड़े हो दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। देखो मिनी भी ढूंढ रहा है मेरे लिए खिलौना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से हम आगे बढ़ रहे हैं। ये दिखाई दिया था हमें सबसे पहले। और देखो दोस्तों यहाँ पर व्हील्स दिख रहा है। यहाँ पर देखो दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर है एक ट्रैक्टर। और दोस्तों इसके साथ देखो यहाँ पर दिख रहा है हमें, ये तो व्हील्स ही है। वाओ देखो ये रॉड वाला व्हील्स यहाँ पर जस्ट ऐसे रखा गया था। तो दोस्तों और यहाँ पर देखो, ये देखो लकड़ी के बीचों बीच कितना ज़्यादा व्हील्स छुपाया गया है। तो हम तो ढूंढ ही लिए पर निकालना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, पर निकाल भी लिए। तो चलो यहाँ पर एक जैसा व्हील टोटल 4 सेट है। यहाँ पर मुझे तो लग रहा है दोस्तों स्काई व्हील है। ये देखो यहाँ पर 2 व्हील रखा गया है। अरे मिनी कैसे भौंक रहा है, शायद उसे कुछ मिल गया है। उसे छोड़ते हैं, हम खिलौनों पे फोकस करते हैं। तो दोस्तों देखो यहाँ पर हमें मिल चुका है। ये तो ट्रैक्टर जैसा लग रहा है पर ट्रैक्टर है क्या दोस्तों? ये ट्रैक्टर ही है। देखो ये इसमें जस्ट ट्रॉली लगा हुआ है। ये शायद ट्रॉली वाला ट्रैक्टर ही है। पिंक ग्रीन ब्लैक सिल्वर कलर कॉम्बिनेशन में कितना बढ़िया लग रहा है। देखो इसके बीचों बीच एक हेडलाइट भी दिया गया है, बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलो दोस्तों सबसे पहला जो खिलौना है ये तो थोड़ा टूटा हुआ है, आगे का व्हील खुला हुआ है। व्हील मिल गया है हमें, ये सबसे बढ़िया बात है। तो चलो दोस्तों इसे साइड में रख के और भी खिलौना हमें दिखाई दिया था यहाँ पर, तो देखते हैं। हमारे बिल्कुल पीछे ही देखो व्हील्स पड़ा हुआ है, कितना बड़ा साइज का व्हील है यार। तो चलो इसका कलर और उसका कलर सेम टू सेम ही है। तो चलो इसे यहाँ पर रख देता हूँ, रख दिया। और दोस्तों यहाँ पर अरे इतना ज़्यादा खिलौना था, ये तो मैंने नोटिस ही नहीं किया था। तो देखो दोस्तों आप भी चौंक जाओगे इतना सारा खिलौना एक साथ देखकर। ये देखो यहाँ पर 2 दिख रहा है, वो देखो वहाँ ऊपर एक दिख रहा है। और देखो यहाँ पर दोस्तों, देखो यहाँ पर क्या दिख रहा है, वो नो वहाँ पर भी दिख रहा है दोस्तों। देखो ये है बैम्बू, मतलब बांस बोला जाता है इसे दोस्तों। देखो इसके पीछे भी एक खिलौना दिख रहा है। और दोस्तों एक चीज़ देख के और भी चौंक जाओगे, ये तो कलेक्टिंग बाकेट है पर कलेक्टिंग बाकेट के पीछे कुछ दिख रहा है मुझे। तो चलो आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो कौन है, ये तो मुझे क्रोकोडाइल लग रहा है यार। देखो कैसे क्रोकोडाइल की तरह बैठा हुआ है मेरा कालू। तो चलो वो मेरे लिए इतना ज़्यादा कुछ ढूंढ कर दिया है, उससे शुक्रिया बोल देना दोस्तों लाइक करके। तो चलो सबसे पहले कलेक्टिंग बाकेट को यहाँ से ले लेते हैं, क्योंकि कलेक्टिंग बाकेट की ज़रूरत तो हमें पड़ेगा ही। वो देखो कालू, देखो। तो दोस्तों यहाँ पर कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कुछ तो है। कलेक्टिंग बाकेट के अंदर देखो खिलौना है। तो दोस्तों मिल चुका है हमें एक, देखो एक प्यारा सा साइकिल, जिसका दोनों का दोनों व्हील बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पर अटैच्ड है। कलर कॉम्बिनेशन कितना बढ़िया है, ग्रीन एंड येलो कलर कॉम्बिनेशन में बहुत बढ़िया लग रहा है। और साथ में देखो दोस्तों यहाँ पर हमें मिल चुका है और एक टॉयज़, जो कि है एक स्पोर्ट्स बाइक। तो दोस्तों स्पोर्ट्स बाइक का भी देखो दोनों का दोनों व्हील बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पर अटैच्ड है, मतलब यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर ही रहने देते हैं। और देखो एक व्हील यहाँ पर हमें मिला है। बाकेट के अंदर हर रोज़ ढेर सारे व्हील्स मिलते हैं, पर आज दोस्तों हमें बाकेट के अंदर एक ही व्हील मिला है। तो चलो दोस्तों बाकेट को बंद कर लेते हैं, मतलब साइड कर देते हैं। और उसके बाद ये एक खिलौना मिला था, इसे हम डायरेक्टली बाकेट के अंदर रख देते हैं। ये देखो रख दिया। और यहाँ पर देखो व्हील्स भी मिला है, ये देखो व्हील्स भी बाकेट के अंदर ले लेते हैं। तो चलो सभी व्हील्स को बाकेट के अंदर ही ले लेंगे। ये देखो ले लिया। और दोस्तों यहाँ पर और भी खिलौना था, ये देखो नेक्स्ट खिलौना, मतलब 3 नंबर खिलौना, जो कि हमें ऑटो रिक्शा दिख रहा है। पर ये कैसे यहाँ पर ऐसे कैसे, देखो दोस्तों लग रहा है ना दोस्तों ये हवा पर उड़ रहा है। पर दोस्तों ओ देखो यहाँ पर एक कीला था दोस्तों, उसके ऊपर ये टंगाया गया था, मतलब झूल रहा था। तो दोस्तों देखो हमें मिल चुका है एक ऑटो रिक्शा, बहुत ही बढ़िया कंडीशन लग रहा है दोस्तों। हाँ देखो इसका पीछे का 2 भी व्हील अटैच्ड है और आगे का एक ही तो व्हील होता है, एक ही व्हील अटैच्ड है। तो दोस्तों बढ़िया लग रहा है देखने में, सच में बहुत ज़्यादा ही बढ़िया लग रहा है। टैक्सी भी लिखा हुआ है, ये दोनों का ही काम करता है, पैसेंजर ही तो लेता है ना।
तो और देखो दोस्तों, यहाँ से शायद मुझे कुछ खुला हुआ दिख रहा है, तो चलो हल्के से प्रेस कर देते हैं। ये देखो प्रेस कर दिया, ये अटैच हो गया। तो चलो ऑटो रिक्शा को भी अब डायरेक्टली हम बकेट के अंदर ही ले लेंगे, क्योंकि इसमें और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलो यहाँ पर टोटल 4 खिलौना कलेक्ट हो चुका है। पहले 2 था, बाद में 2 कलेक्ट किए हैं। और दोस्तों उसके पीछे, ऑटो रिक्शा के बिल्कुल पीछे देखो, एक प्यारा सा कलर कॉम्बिनेशन में और एक खिलौना दिख रहा है। अरे इस बांस को थोड़ा हटाना पड़ेगा। तो चलो निकाल लिया। तो दोस्तों देखो, ये तो ट्रेन इंजन लग रहा है देखकर। हाँ दोस्तों, ये एक ट्रेन इंजन ही है। ये देखो साइलेंसर भी है, मतलब दोस्तों जिसके ऊपर से धुआं निकलता है। टॉय ट्रेन देखा होगा आप लोगों ने, तो ये टॉय ट्रेन की इंजन है दोस्तों। और देख सकते हो इसका एक आँख का स्टिकर यहाँ पर नहीं है, मतलब एक आँख से ये बहुत बढ़िया लग रहा है। स्माइल भी कितना प्यारा है। और दोस्तों इसका व्हील्स देख लो, फ्लावर डिज़ाइन में है, मतलब बहुत बढ़िया लग रहा है इसका कलर कॉम्बिनेशन। और दोस्तों डिज़ाइन भी बहुत बढ़िया दिया गया है, फ्लावर डिज़ाइन में दिया गया है। चारों का चारों व्हील अटैच्ड है, इसमें कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं दिया है। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेते हैं। तो टोटल 5 खिलौना बाकेट के अंदर है। तो दोस्तों नेक्स्ट खिलौना देखना होगा। नेक्स्ट खिलौना देखो यहाँ पर है। तो अरे यार, ये देखो कहाँ कहाँ पर खिलौना है। ये नेक्स्ट खिलौना था, उसके बाद देखो ये। तो चलो सबसे पहले जो दिखाई दिया है उसे ही ले लेते हैं। तो देखो दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है। ये एक ट्रक है, पर ट्रक के पीछे एक एक्सक्यूवेटर जैसा लग रहा है, या क्रेन बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो दोस्तों। पर देखो इसका सबसे मेजर प्रॉब्लम जो दिख रहा है हमें, इसका पीछे का एक भी व्हील नहीं है। आगे का व्हील तो है, पर ये व्हील हमें मिल चुका है। ये देखकर तो समझ आ चुके हैं हमें, इसका व्हील हमें मिल चुका है, मतलब अटैचमेंट हो जाएगा, इसका कोई चिंता नहीं है। तो चलो इसे थोड़ा घुमा लेते हैं। ये देखो घुमा लिया। अब घुमा कर बाकेट के अंदर रख देता हूँ। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम देख लिया आप लोगों ने, इसका सिर्फ व्हील में ही प्रॉब्लम था। तो चलो दोस्तों नेक्स्ट खिलौना जो हमें मिला है अभी अभी, ये देखो ये वाला खिलौना। ज़्यादा बड़ा नहीं है दोस्तों, हाथ का साइज़ का ही है, छोटा है पर बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। ब्लैक एंड ग्रीन कलर कॉम्बिनेशन में है। देखो ब्लैक और ग्रीन, ग्रीन ऊपर में जो ऊपर का पार्ट है वो ग्रीन कलर का है, नीचे का पार्ट ब्लैक कलर का है। और देखो इसका जो व्हील है ये बिल्कुल डार्क ग्रीन का बोल सकते हो। तो दोस्तों इसे अब हम रखेंगे बाकेट के अंदर, क्योंकि इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो चलो रख दिया बाकेट के अंदर। तो दोस्तों नेक्स्ट खिलौना देखना होगा। नेक्स्ट खिलौना है हमारा ये वाला खिलौना। देखो ये बिल्कुल मगरमच्छ जैसा ही दिख रहा है। तो चलो उसे छोड़ते हैं, वो शायद रेस्ट कर रहा है। वहाँ पर मिट्टी है, थोड़ा ठंड है, गर्मी का मौसम है, इस वजह से ये यहाँ पर ऐसे करके बैठा हुआ है। और दोस्तों देखो यहाँ पर खिलौना दिख रहा है, तो सबसे बढ़िया जो लग रहा है, देखो दोस्तों ये इसके हाथ की मदद से, या डंपर बोल सकते हो, डंपर ही बोला जाता है। तो दोस्तों इसके डंपर की मदद से देखो ये यहाँ पर झुला हुआ है। तो चलो इसे उतारते हैं। ये देखो उतार लिया। और देखो उतारते ही इसका प्रॉब्लम हमारी नज़रों के सामने आ चुका है। ये देखो ध्यान से देख लो, ये देखो। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम देख लो। प्रॉब्लम है इसका आगे का व्हील खुला हुआ है यहाँ से। और दोस्तों बाकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सच में यार यहाँ पर और कोई भी प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ इसका आगे का व्हील खुला हुआ दिख रहा है। यही इसका प्रॉब्लम है, मेन प्रॉब्लम। देख लो यही इसका मेन प्रॉब्लम, और यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इसका भी व्हील हमें मिल चुका है। याद है आप लोगों को, यहाँ से हम व्हील निकाल रहे हैं तो मेरे पीछे एक व्हील था, 2 व्हील था एक साथ, इसके ही साइज़ जैसा ही व्हील था, सेम डिज़ाइन में था, सेम कलर कॉम्बिनेशन में था। तो दोस्तों हमें मिल चुका है इसका व्हील। तो चलो इस टॉय को भी हम बाकेट के अंदर ले लेते हैं। ये देखो ले लिया बाकेट के अंदर। तो दोस्तों अब देखना है नेक्स्ट खिलौना हमारा कौन सा है। तो नेक्स्ट खिलौना देखते हैं। नेक्स्ट खिलौना है ये वाला खिलौना। कितना ज़्यादा लकड़ियाँ है यहाँ पर दोस्तों। ये देखो लकड़ी के ऊपर रखा गया है ये वाला खिलौना। तो ये कौन सा खिलौना है इसे ज़रा देख लो। अब यहाँ पर लिखा हुआ है ऑयल टैंकर। तो दोस्तों ऑयल टैंकर में प्रॉब्लम बिल्कुल सेम वो क्रेन वाला ट्रक या क्या बोला जाता है उसे, एक्सक्यूवेटर वाला ट्रक, वो जैसा ही देखने में है। देखो सेम टू सेम प्रॉब्लम भी है इसका। देखो कलर कॉम्बिनेशन भी सेम ही है, और देखो प्रॉब्लम भी सेम ही है। इसका भी पीछे का व्हील ही गायब है। तो दोस्तों व्हील गायब है, तो दोस्तों इसे भी हम बाकेट के अंदर रख देंगे। इसमें और कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम नज़र में नहीं आ रहा है। ऑरेंज, येलो, स्काई ब्लू एंड वाइट कलर कॉम्बिनेशन में है। देखो ड्राइवर इसमें भी है और वो वाला ट्रक में भी था। तो चलो बाकेट के अंदर रख देता हूँ। ये देखो बाकेट के अंदर ले लिया। और दोस्तों मुझे यहाँ पर और एक खिलौना दिखाई दिया था, जो कि ये बैम्बूस के पीछे है, पर निकाले कैसे इसे। इसे निकालना तो थोड़ा प्रॉब्लम, यहाँ से हाथ डालेंगे तो यहाँ से तो नहीं आएगा दोस्तों। ये देखो यहाँ पर अटक जाएगा। तो मुझे फिर से
कोई दूसरा तरकीबें लगाना पड़ेगा। तो चलो दोस्तों इस साइड से कोशिश करते हैं, इस साइड से निकालने की कोशिश करते हैं। तो चलो इस साइड से, ये देखो ये देखो ये देखो दोस्तों, ये देखो ये देखो ये देखो, अरे आजा भाई, ये देखो निकाल लिया। तो चलो अब इसे नीचे रखता हूँ, ये देखो रख दिया नीचे। और दोस्तों उसके बाद देखो यहाँ पर खिलौना बहुत ही बढ़िया कंडीशन में नहीं बोल पाएंगे क्योंकि इसका कलर कॉम्बिनेशन देखकर बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा था। और ऐसा ही कलर कॉम्बिनेशन में, ऐसा ही डिज़ाइन में बाकेट के अंदर इसका व्हील था, पहले ही था। आप लोगों को बोला गया था ना दोस्तों, मैंने ही बोला था आप लोगों को कि बाकेट के अंदर आज एक ही व्हील मिला है और व्हील नहीं है। तो दोस्तों ऐसा ही व्हील मिला था मैं बाकेट के अंदर। तो चलो सभी खिलौनों का व्हील बाकेट के अंदर है, ये सबसे खुशी की बात है। तो चलो वो देखो, उसे रखते ही वो खुल चुका है। तो चलो खुल गया तो कोई बात नहीं, एक तो अटैचमेंट करना ही था, दूसरा भी कर देंगे। तो दोस्तों जितना खिलौना हो चुका है ना, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा है। तो देखो बाकेट कैसे ले जाएंगे ये हमें पता नहीं, पर दोस्तों बाकेट फुल हो चुका है, फुल से भी फुल। क्या बताओ दोस्तों, ओवरलोड बोलता है ना दोस्तों, ओवरलोड ही दिख रहा है दोस्तों बाकेट। तो चलो इन सभी खिलौनों का अब अटैचमेंट भी होने वाला है। तो किसी सेफ जगह पे बैठ के ही करेंगे। पास में ही एक खाली मकान है जहाँ पर बैठ के अटैचमेंट करने का जगह है, तो वहीं पे ही चलेंगे, वहीं पे जाके इन सभी खिलौनों का अटैचमेंट करेंगे। तो दोस्तों अटैचमेंट तक हमारे साथ जुड़े रहो। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से अटैचमेंट पॉइंट पे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय बाय। और देखो दोस्तों वहाँ पर कौन सोया हुआ है, ये देखो, ये देखो दोस्तों, यहाँ पर मेरा मीनू भी सोया हुआ है। तो चलो मिलते हैं अटैचमेंट पॉइंट पे, तब तक के लिए बाय बाय। तो देखो दोस्तों लेकर पहुंच चुका हूँ सारे खिलौने। तो यहाँ पर बैठ के हम अटैचमेंट करने वाले हैं। पिछली बार भी यहाँ पर बैठ के अटैचमेंट किए थे। देखो दोस्तों ये एक खाली जगह है, यहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन का काम चालू है पर कोई नहीं है आसपास, इस वजह से यहाँ पर बैठ के शांति से हम अटैचमेंट करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बाकेट के अंदर से सारे खिलौने बाहर निकाल लेंगे। अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों, मैं खिलौना बाहर निकालते निकालते आप लोग सब्सक्राइब करके चैनल को और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलो ये देखो एक एक करके सारे खिलौने हम बाहर तो निकाल रहे हैं, ये देखो। और भी है, बहुत सारे खिलौने मिले थे दोस्तों, आज उम्मीद से भी ज़्यादा खिलौना देखो मिल चुका है हमें। तो एक साथ दो दो करके खिलौना हम निकाल रहे हैं, ये देखो निकाल लिया। तो सारे खिलौने हम बाहर निकाल चुके हैं। ये देखो बाकी सारे पार्ट्स है, जो जो पार्ट्स यहाँ पर हम अटैचमेंट करने वाले हैं इन सभी खिलौनों में। तो दोस्तों सबसे पहले जो अटैचमेंट करने वाले, सबसे पहला खिलौना यही हमें दिखाई दिया था। तो चलो इसका व्हील तो हमें मिल गया था ब्लैक एंड सिल्वर कलर कॉम्बिनेशन में। ये देखो ब्लैक एंड सिल्वर कलर कॉम्बिनेशन में व्हील्स यहाँ पर ही है। तो चलो यहाँ से ये देखो डाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पर इसे अटैच कर देना है, ये देखो कर दिया अटैचमेंट। तो दोस्तों कंप्लीट हो चुका है हमारा सबसे पहला मिला हुआ खिलौना, जो कि है एक ट्रॉली वाला ट्रैक्टर। तो ट्रॉली वाला ट्रैक्टर को हम रखेंगे साइड में, ये देखो साइड कर दिया। तो दोस्तों नेक्स्ट खिलौना हमारा जो होने वाला है वो है हमारा ये सबसे बड़ा वाला जेसीबी। तो दोस्तों जेसीबी का भी व्हील हमें मिल चुका था, इसकी बाद में, ये वाला ट्रैक्टर के बाद में हमें इसका व्हील मिल गया था। दो ही मिला था ये देखो, और दो ऑलरेडी अटैच था, ये देखो बड़ा बड़ा दो व्हील। तो चलो यहाँ से डाल देते हैं, इस छेद में से डाल दिया, जस्ट घुमा लेना है, घुमा लिया। अब घुमा कर दोस्तों सिंपली हमें क्या करना होगा, यहाँ पर इसे अटैच कर देना होगा। तो दोस्तों अटैच हो चुका है हमारा जेसीबी का अटैचमेंट कंप्लीट। तो दोस्तों जेसीबी का अटैचमेंट कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों जेसीबी को भी अब रख देंगे साइड में, ये देखो यहाँ पर। तो दो खिलौनों का अटैचमेंट हो चुका है, दोनों खिलौनों को ही हम सामने रख दिए हैं। और दोस्तों उसके बाद जो अटैचमेंट करने वाले हैं हम, वो है हमारा ये वाला ऑयल टैंकर ट्रक को। तो ऑयल टैंकर ट्रक को घुमा लिया हमारे सुविधा अनुযাयी। तो चलो दोस्तों इससे हमें यहाँ से इसका व्हील को निकाल लिया, ये देखो ये सेम व्हील इसमें ही अटैच होने वाले हैं, ये देखो देख लो सेम ही व्हील है। तो यहाँ पर इसे हम रख देते हैं इसके ऊपर, ये देखो रख दिया। और दोस्तों ये रहा नेक्स्ट व्हील, ये देखो हल्के से प्रेस करने से ये बिल्कुल परफेक्टली अटैच हो जाएगा, अटैच हो चुका है। तो चलो इसका भी काम कंप्लीट हो चुका है यहाँ पर। तो दोस्तों ये ऑयल टैंकर ट्रक को भी अब रख देंगे साइड में। तो तीन खिलौना देखो आपके सामने ही रेडी है, बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में। इसे थोड़ा इसके बगल में रख देता हूँ, देखने में भी बढ़िया लग रहा है ना दोस्तों। तो चलो बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट खिलौना हमारा जो होने वाला है ऑयल टैंक का ट्रक जैसा ही सेम खिलौना और एक मिला था हमें, वो है
ये वाला पुलिस ट्रक। तो दोस्तों पुलिस ट्रक का प्रॉब्लम क्या था, पुलिस ट्रक का भी प्रॉब्लम सेम ही था, इसका भी व्हील खुला हुआ था और व्हील सेम ही था, ऑयल टैंकर ट्रक जैसा ही। तो चलो इन दोनों को भी बाहर लेकर आते हैं, लेकर आ चुके हैं। तो चलो यहाँ से ये देखो यहाँ पर डाल दिया, ये देखो अटैच हो चुका है। और दोस्तों नेक्स्ट ये देखो नेक्स्ट ये भी हम यहाँ पर अटैच कर दिए। तो चलो दोस्तों कंप्लीट हो चुका है हमारा ये वाला ट्रक का भी अटैचमेंट। तो ये रहा, ये यहाँ पर लिखा हुआ है पुलिस ट्रक, तो ये पुलिस ट्रक है दोस्तों। तो चलो इसे भी रख देते हैं अब साइड में। तो देखो दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है हमारा 4 खिलौनों का अटैचमेंट। तो आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट, और यहाँ पर आखिरी वाला ये अटैचमेंट है। इसके बाद जो खिलौना मिला है बढ़िया बढ़िया खिलौना है। तो दोस्तों देख लो यहाँ पर हमारा नेक्स्ट खिलौना जो अटैचमेंट हम करने वाले हैं वो है हमारा ये वाला मिनी ट्रैक्टर का अटैचमेंट। इसका एक व्हील अटैच था ही पहले, पर इसे बाकेट में रखते ही खुल चुका था। तो अब हम फिर से इसे अटैचमेंट करने वाले हैं। ये देखो यहाँ पर रख दिया इसे अटैचमेंट करके, वो वाला व्हील अटैच हो चुका है। अब ये नेक्स्ट व्हील इसका, ये देखो। तो देख लो दोस्तों यहाँ पर हमारा सभी खिलौनों का अटैचमेंट कंप्लीट हो चुका है। ये देखो इसे हम रख देते हैं यहाँ पर। तो टोटल 5 खिलौनों का अटैचमेंट था, 5 खिलौनों का अटैचमेंट कंप्लीट हुआ। बाकेट को अब करते हैं थोड़ा साइड। ये देखो जैसे कि ऑटो रिक्शा बढ़िया कंडीशन में मिला था, इसे भी सामने रख देते हैं। ये और एक ऑटो रिक्शा मिला था, अचानक मिला था दोस्तों, ये इसे भी हम सामने रख देते हैं। उसके बाद देखो ऑटो रिक्शा की बिल्कुल बगल में ही था ये वाला खिलौना जो कि है ट्रेन इंजन, इसे भी हम सामने रख देते हैं। और दोस्तों यहाँ पर स्पोर्ट्स बाइक मिला था, इसे थोड़ा इसके साथ रखना होगा क्योंकि इसमें कोई स्टैंड नहीं है। और दोस्तों ये रहा ये साइकिल, इसमें भी कोई स्टैंड नहीं है, ये भी बढ़िया कंडीशन में था। तो सभी खिलौना आपके सामने ही है दोस्तों, देख सकते हो कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, और इस वीडियो को जितना हो सके आपके दोस्त लोगों तक शेयर करके पहुंचा देना। मिलेंगे आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।